मेरा नाम मुदस्सर गुजराल पढ़ते मैं नेहरू से आया हूँ बॉम्बे से अपनी बच्ची को लेके आलिया मुदस्सर पढ़ते। इसको इस तरीके के दाग थे, इसको विटी लोगो बोलते हैं। मेरे को एक ने बताया कि ऐसे ऐसा गुजरात में एक ट्रीटमेंट हो रहा है नेचुरल थेरेपी पे। तो मैं बस बच्ची को लेके एक 8-10 दिन पहले यहाँ पे आया हूँ। अब मेरे को इधर रुकने के बाद मेरे को बच्ची में थोड़ा इम्प्रूवमेंट दिख रहा है उसके इलनेस पे। और यहाँ के जो डॉक्टर हैं ये बहुत बच्ची को बहुत ये करते थे अच्छे से, जिसकी वजह से बच्ची में फ़ायदा मेरे को 8 दिन में दिखने में आया। और यहाँ का स्टाफ भी बहुत अच्छा है, डॉक्टर भी अच्छे हैं, यहाँ का फूड अच्छा है, एटमॉस्फेयर अच्छा है। सारी चीज़ें यहाँ पे जो भी हमने 8-10 दिन में देखे सब कुछ यहाँ पे सूटेबल हर चीज़ पे।